अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी बब्बर शेरो की हाल चाल ने ठीक ठाक हो जनाब। केड़ी ऐसी खारिश होंदी तुहानू कि जिंदी वजह तो तुसी सब्सक्राइब और लाइक नहीं कर सकते? बेहयाई होवे ते फिर तुसी माशाल्लाह जिंदाबाद जे। तुसी यार तुसी वैसे ही जिंदाबाद जे यार। तो सब्सक्राइब कर दिया करो, सादा वीडियो वेख्या करो यार। सारा दिन काम कर करके असी बह बह के सानू खारिश होनी चाहिए, तुहानू होंदी है कि यार जरूरी नहीं है। जिंदगी ये नहीं है कि तुसी बेहयाई देखो तो क्या ही बात है, बेहयाई ना देखो तो कोई गल ही नहीं है। तो यार मोहब्बत करया करो यार।